नमश्कार आप सबका मदू की रिस्वई में सवावब है आज हम मदू की रिस्वई में मेति आलो की सब्जी बिनाने जा रहे हैं मेथी आलो की सब्जी में लगने वाले सब्जावें है 200 ग्राम मेथी ले लिए जिसको अम्ने साफ करके रिफार कर लिया है तीन आलो लिए है इनको चिल के धोके ऐसे टुकुरू में काट लिया है दो बड़े चमच सरसो का तेल सरसो के तेल में ये सब्जी बहुत टेश्की डुबड़ी टमाटकर लिया लिया है 5 प्याश लिया है करेमिर्च लिया है कि आधा चमश ऑनिया पाउडर आधा चमश जीरा पाउडर डालकर हम और समय पने गोना लिया है युझ एक बरशा बोड़ी गिलिया है तुना वजीरा पाउडर एक चमच दनिया पाउडर एक चमच घरमसाला आदा चमच नल्दी पाउडर एक चमच सुखा साबुध दनिया दो बड़ी सुखी वह चीज़ को हमने तोल लिया है आदा चमच जानमिर्च पाउडर अब हम बनाना सू करेंगे गया सुन करके कढाई रग दी है अब हम देश्वा तेल डालेंगे तो तो के तेल को अच्छे से गरम होने देना है कि अच्छा रहने पर सब्सक्राइब बनती है तेल अच्छे से पक चुका है इसमें हमनी साबुध दनिया डालेंगे अच्छे से दालने से बहले है इसमें बसना है आटी सेकेंड तब घुरनना है अटाबुत में तोरी में उडालेंगें अजर से के लिस पूफंड़े, आपका लादृ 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 मसाले बराउन, तोमाटो परी डाले। चाहिए। आपके लादृ बाके लादृ लोगें। याँनिया, आपके मसाले भी गुद्धीन जाल कि लादृ लेँए। जीरा पाउडर, बनिया पाउडर, गरा मसाला, अल्दी पाउडर, नाल मिर्च, मिर्च आप अपनी स्वादमी सा डाल सकते हैं, रम जारब, मसाले को हमने एक मिनट भूनना है, एक मिनट हो गया है, अब इसमे हमने स्वादमी सा नमक डाल रहेंगे, और कटेवे आलू, और इसको हमने डग के रख देना पांच मूट के लिए, और बीच बीच में हमने को चलाते भी रहना है, बीच बीच में चलाते हुए, आलूं को पांच मूट हो गए है, अब इसमे हमने भारी कटेव मिल्की राल देंगे, आज को तेज रखेंगे, युकि थोड़ा सा इसका पानी किठाना है, क्यांति किठान थोड़ा पानी किठाने थोड़ा शूप चुका है, आप हमने इसको ढखना के रखेना है और जो तक पकाना है जो तक की आलू नरब नहीं हो जाते हैं आज को आमने कमी रखना है आलू जरम हो गए है और आलू मेती की सब्सक्राइब की त्यार है आप ग्याट कर देने तो चप्टी को आमने सर्फ देना अलू मेती की तेस्टी सब्जी वन के त्यार है इसे आप टांथा और ना बीचा पुटे के साथ भी खा सकते हैं तक रखी मेरी पसंद आया हो उप्रेसे लायक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ना बुले साथ नोटीटिकाशन बैरल को भी दवाना ना बुले साथ जो भी मे झाल झाल